नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अच्छी हमारे वीडियो में। आप देख रहे हैं जनरल प्रांजल यूट्यूब चैनल। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं एक प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग और उसका रिव्यू, जो कि यहाँ पे है फिलहाल मेरे पास। काफ़ी बड़ा है और मुझे लगता है आप लोग सामने लेके जाने गए होंगे कि यार एक ये गेमिंग मैकेनिकल कीबोर्ड है जो कि मैंने गेमिंग के लिए मंगाया हुआ है। मेरे पास इससे पहले एक डेल का बेसिक सा कीबोर्ड था जो कि मुझे होता वो क्वालिटी नहीं दे पाता था अपने गेम्स को प्ले करते समय या फिर टाइपिंग के समय। तो मैंने एक गेमिंग का मैकेनिकल कीबोर्ड ऑर्डर किया है। ठीक है दोस्तों, तो आज की इस वीडियो के साथ बने रहिए। चलिए शुरू करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और देखते हैं कैसा है ये कीबोर्ड। तो कोई बात नहीं, चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों फिलहाल यहाँ पे आप देख सकते हैं, आपके सामने एक बॉक्स रखा हुआ है जहाँ पे है हमारा कीबोर्ड। तो बेसिकली ये है पूरा कीबोर्ड। तो चलिए इसको फटाफट से हम लोग करते हैं अनबॉक्स। और काफ़ी अच्छी पैकिंग दी गई है इसमें हमको। तो मेरे ख्याल से ये सीधी साइड होनी चाहिए। और हाँ, ये सीधी साइड है। तो हम इसको सबसे पहले यहाँ से फाड़ लेते हैं। ओके गाइज, तो यहाँ पे फाइनली यार आप लोग देख सकते हो इस कीबोर्ड को। मैंने कोई पैन या फिर कोई शोई वीडियो नहीं बनाई, वो मैं आपको आगे की वीडियो में दिखाऊंगा। फिलहाल मैं आपको कीबोर्ड को दिखाना चाहता था, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि मैंने आपको बताया था कि एक मैकेनिकल कीबोर्ड है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी कीज को। और क्या कहते हैं, इसमें वन लाइट है खाली, जो इसमें जो लाइट्स जल रही हैं एक ही तरह का थीम है, अलग थीम्स नहीं है। और यहाँ पे एक बटन है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इसको ऑन ऑफ बटन आप लोग कह सकते हो। तो ये इस टाइप का बटन है। और यहाँ पे कॉस्मिक बाइट का आपको ब्रांडिंग मिलता है। और फिर आपको यहाँ पे एक फंक्शन की मिलती है जिससे आप डिफरेंट टाइप के टास्क परफॉर्म कर सकते हो एफ कीज को यूज़ करके यहाँ पे जो है। और इससे आप इसकी लाइट को कम या फिर ज़्यादा भी कर सकते हो। तो फिलहाल यही था पूरा का इस कीबोर्ड का सब कुछ ओवरऑल ए टू जेड। और आजकल बेस्ट बजट गेमिंग कीबोर्ड तो नहीं कहेंगे क्योंकि इससे भी कम में आ रहे हैं। तो मैं कहूँगा कि अगर आपको अच्छा कीबोर्ड लेना है, हार्ड प्रेस कीबोर्ड लेना है, तो ये कीबोर्ड बेस्ट होगा। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। और फिलहाल चलिए कुछ और एंगल से इस कीबोर्ड को देखते हैं।